एक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम अब्दुल मोहिद है। अब्दुल मोहिद बेटा, आपसे एक क्वेश्चन हमने पूछना है। आप हमें ये बता दें कि इनपुट डिवाइसेस क्या होती हैं। कंप्यूटर में जो डाटा होता है हैंडल करने के लिए डिवाइसेस इस्तेमाल होती हैं, उनका इनपुट डिवाइस। हाँ यस जी, जो डिवाइसेस कंप्यूटर को डाटा फराहम करती हैं वो इनपुट डिवाइसेस है। यस बेटा, आप स्टार्ट कर दें टाइप करना। शाबाश। बिल्कुल इजी हो के आपने लिखना है, घबराना नहीं है, बेस्ट परफॉर्मेंस देने की कोशिश करनी है। शाबाश। वेरी गुड यार। आपका स्कोर है जी 44। यस जी, शाबाश बेटा। इस हिसाब से 50 से कम, 40 से ऊपर और आपके 25 में से 20 स्कोर बन रहे हैं। ठीक है जी, थैंक यू।